सो हाय गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल फ्यूल इंजेक्टेड इंडियन। मैं हूं आपका होस्ट अंकुल सिंह और हम लोग वापस हैं अपने रेस डायनामिक्स पे। और जैसे कि भाई प्रथा है ये कि रेस डायनामिक्स को जब भी आना है तो एक ना एक धमाका होना है। आज लेके जाना है, मतलब प्रसाद है ये, खाली हाथ नहीं जाना है। तो अभी भी हम लोग आए हुए हैं रेस डायनामिक्स पे। थोड़ा सत्यम लोग को हेलमेट लेना था, मेरा एक फ्रेंड है उसको हेलमेट लेना है, नीतीश भाई हेलमेट देंगे उसको और अभी चलेंगे ऊपर। उससे पहले मेरी आंख पड़ी इस पे, नीतीश भाई ने कहा भाई देखो कुछ बढ़िया चीज़ दिखाते हैं। तो ये लीजिए, आपके लिए है कॉन्टिनेंटल 650 GT एंड इसमें लगा हुआ है रेड रूस्टर पावर एक्ट प्ले। इसकी आवाज़ सुनिए एक बार आप लोग। अभी इसमें डीबी किलर लगा हुआ है, तो डीबी किलर के साथ में एक बार आवाज़ सुनिए। ओहो, बहुत तगड़ी, मतलब मज़ा आ गई। अब इसका डीबी किलर निकल रहा है, तो अब एक बार आप लोग विदाउट डीबी किलर भी आवाज़ सुनिएगा। लेकिन ब्लैक कलर में क्या लग रही है किसकी किसकी है ये? नहीं, अरे रॉयल इनफील्ड की तो है भाई, कौन किसकी है? चलो, नहीं मिल रहे भैया। हाय चाचू। ये देखिए, अब निकल रहा है इसका डीबी किलर। दिस इज द डीबी किलर विच वाज इन द बाइक। ओके, तो भैया लोडेड गाड़ी है विद BMC एयर फिल्टर। तो अब आप सोचिए, BMC एयर फिल्टर एंड फ्री फ्लो एग्जॉस्ट पाइप, ये लीजिए दो निकल चुके हैं। अब तो देखा जाए भाई, क्या क्या छुपा रहे थे ये। आए सेक्सी। सो नाउ गाइज वी आर गोइंग टू राइड द कॉन्टिनेंटल 650 GT। इसमें जैसे कि अभी आप लोग ने देखा कि रेड रूस्टर लगा हुआ है। भाई हमारे कंफ्यूज है थोड़ा सा। भाई क्या कंफ्यूजन है आपको, एक बार बताएंगे? अच्छा, AEW और रेड रूस्टर में। चलिए एक बार मैं आपको ना इसका लेके जेन्युइन रिव्यू बताता हूँ एंड अपने जो व्यूअर्स हैं ना वो भी देखेंगे, वो भी बताएंगे, वो भी आपको कमेंट सेक्शन में बता देंगे कैसा लग रहा है। तो लेट्स गो फॉर अ शॉर्ट राइड। यार इसका सीटिंग पोस्चर ज़बरदस्त। लेट्स गो। ओह माय गॉड, दैट आवाज़। लीजिए भाई, फॉर द फर्स्ट टाइम कॉन्टिनेंटल 650 GT on our channel with red rooster in it. Let's see the power. दोनों तरफ से पॉप्स मार रहा है अल्टरनेटिवली। भाई हमारे कंफ्यूज है, तो आप लोग एक बार बताइए कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कैसी आवाज़ आ रही है, ताकि वो भी डिसाइड कर सके। मुझे यार चलाने में तो बहुत बेहतरीन लग रही है। अभी रिसेंटली मैंने वो चलाई थी विटपिलिन 250। द राइडिंग पोस्चर इज़ ऑलमोस्ट सेम, बट ऑब्वियसली विद द 650cc इंजन एंड द पावर ऑफ अ ट्विन cylinder bike, the power of a twin cylinder. Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. Bike. नहीं तुम फोन पे ही बतिया लो यार, रोड थोड़ी ना, ये तो मजाक चल रहा है। फोन पे ही बतिया लो तुम। हाँ हैं, मसाला ले रहे थे तो फोन पे क्यों बतिया रहे हो चलाते हुए? क्या मैं मजाक हूँ तुम्हारे लिए?
मैं गाड़ी चला रहा हूँ, मजाक हूँ तुम्हारे लिए? एकदम से तुम बाएं मुड़ गए, फोन पे बतिया रहे हो, सारे उल्टे सीधे काम कर रहे हो। थोड़ा आराम से चला लो यार, दूसरे की लाइफ। अभी तो तुम उतर के भाग जाओगे, हम तो देखते हैं ना ट्रैक्टर वालों को, किसी को ठोका नहीं कि भागे एकदम से। चलो कमिंग बैक टू द बाइक। भाई ये सब तो होता रहता है रोड पे, आप कितने ही ट्रैफिक रूल्स क्यों ना बना लो, दे डोंट केयर अबाउट देयर लाइफ, दे डोंट केयर अबाउट अदर्स लाइफ। ये भाई ने अलग से मिरर्स लगवाए हैं नीचे, अभी तक मैं तो नहीं देख पा रहा हूँ इनमें, मगर यहाँ से लेते हैं हम गाड़ी घुमा। ये एक शॉर्ट राइड थी विद द रेड रूस्टर इन द कॉन्टिनेंटल 650। लिटरली एक धीमी धीमी विसल है इस बाइक की इंजन पे, जो कि टर्बो चार्जर जैसा फील देती है। द ब्रेकिंग इज वेरी गुड ऑन द बाइक, सो इज द एक्सेलरेशन। ये देखिए इंस्टेंट पिकअप। Wow man, I am so mesmerized by this sound। इतनी अच्छी लग रही है ये साउंड, एंड होपफुली आप लोग को भी अच्छी लगी हो। हमारे भाई का कंफ्यूजन मिटाइए और कमेंट सेक्शन में फ़ौरन बताइए कैसी लग रही है ये रेड रूस्टर की आवाज़ ऑन आर कॉन्टिनेंटल 650 GT। अब यहाँ से लेते हैं थोड़ा सा टर्न, एंड भाई चाहे धीमे चलाओ चाहे तेज़, इतनी अच्छी लग रही है इतनी आवाज़, मुझे तो मन कर रहा है इतनी स्पीड पे चलाऊँ मैं। पता नहीं आप लोग सुन पा रहे हो कि नहीं, ये सुनिए। वाह, अरे भाई आइए बता दूं, आप जानना नहीं चाहेंगे कैसी लग रही है? इतनी प्यारी आवाज़ लग रही है, पॉप्स भी मार रही है। जेन्युइनली मुझे इसको चलाने के बाद में ऐसा लग रहा है जैसे टर्बो चार्ज हो, एक हल्की सी सीटी भी आ रही है, ठीक है ना। और इतनी मतलब आवाज़ बेसी पूरी जितनी होनी चाहिए। मैं हॉर्न नहीं बजा रहा था, एक्सीलेटर देता लोग अपने आप किनारे। आप वीडियो देखना, वीडियो में कमेंट्स में सारे व्यूअर्स भी बता देंगे कैसी लगी आवाज़, ठीक है ना। मुझे जेन्युइनली बहुत अच्छी लगी, एंड विदाउट डीबी गियर ही ऑब्वियसली आई प्रेफर इट। तो गाइस चला के बहुत मज़ा आया, एंड आई एम ऑल्सो लाइकिंग द लुक ऑफ इट। भाई ने रेड ये ब्लैक टेप ज़रूर मार रखा है एक रेट्रो लुक देने का। दिस इज़ आर मॉडर्न डे कैफे रेसर दैट हमारे कॉन्टिनेंटल GT या इंटरसेप्टर GT वालों को ये एग्जॉस्ट ज़रूर लगवाना चाहिए। नहीं आपको समझ में आ रहा तो आप एक बार आइए रेस डायनामिक्स एंड ट्राई करवाइए, एंड तब अगर आपको समझ में आए तो आप ज़रूर लगवाइए। बट आई गिव दिस एग्जॉस्ट अ थम्स अप। तो गाइज़ आज की वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आप लोग से अगली वीडियो में। आपको जैसा भी लगा हो अपनी फीलिंग्स को कमेंट सेक्शन में ज़रूर छोड़ के जाइएगा। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा। तो गाइज़ दैट्स इट फॉर टुडेज़ वीडियो, नाउ विल बी साइनिंग ऑफ। ड्राइव सेफ, ड्राइव सेंसिबल, टेक केयर गाइज़।